सबसे हेल्प मांग मांग के मैं थक चुकी हूँ दोस्तों। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। और आप लोगों को तो पता ही है कि मुझे 9 से 10 महीने हो गए हैं वीडियो बनाते हुए, लेकिन कुछ कामयाबी हासिल नहीं हो पा रही है। कुछ आसरा मुझे नहीं नज़र आ रहा है आगे कि मैं किस भरोसे पे आगे चलने की कोशिश करूँ। मेरे तो पैर जो है ना डगमगा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा। प्लीज़ हेल्प करें आप लोग मेरी। नमस्ते, जय माता की दोस्तों, आपके अपने चैनल में स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो जो दीदी भैया मेरे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घर परिवार में शेयर भी करें। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें। और देखिए मेरे बच्चे कितने शोर शराबा मचा रखे हैं। यश तो कुछ ज़्यादा ही शैतानियाँ करता है जब मैं वीडियो बनाती हूँ, तो बच्चा है, क्या कर सकते हैं। और आज मैं वीडियो में कुछ नहीं ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि मेरी आज तबीयत ख़राब है, तो सुबह मैं खाना नहीं बनाई थी। अब जा रही हूँ बच्चों के लिए पुलाव बनाने के लिए। वीडियो पे बने रहें। कढ़ाई मेरी गर्म हो गई है, थोड़ा सा तेल डाल देते हैं। ज़्यादा नहीं तेल डालेंगे दोस्तों, तेल नुकसान भी करता है। ये जीरा है, आलू, टमाटर, मटर, हरी मिर्च और ये है लहसुन। ये देखिए लहसुन और प्याज दोनों मिक्स है। यश हमारा मानता ही नहीं है, कितना ही कह लो। अभी स्कूल से आया है ना तो लाड दिखा रहा है। तो ये देखिए, क्या बोलते, जीरा मेरा जल गया है और अब मैंने लहसुन और प्याज डाल दिया है। तो प्याज मेरा हो गया है, अब इसमें आलू डाल देती हूँ। मटर भी डाल लेती हूँ, उनको अच्छे तरीके से भून लेती हूँ। फिर उसके बाद जो है टमाटर ठीक है। आइए दोस्तों, क्या करूँ। अकेले हो तो इंसान चुपचाप ऐसे ही लेटा रहे बीमारी में। बच्चे हैं तो बच्चों को तो बना के खिलाना ही पड़ता है ना। हम ना खाए कोई बात नहीं, लेकिन बच्चे बिना खाए बिना खिलाए नहीं रहा जाता है। नमक डाल देती हूँ, नमक के साथ इसे भूनती हूँ अच्छी तरीके से। सारे मसाले मैं डाल दी हूँ। सब्जी मेरी तैयार है, मतलब भून के। अब इसमें पानी डाल देती हूँ। फिर इसके अंदर डालूंगी चावल, क्योंकि आलू पकने में भी टाइम लगता है और चावल तो जल्दी से हो जाएगा, लेकिन आलू में टाइम लगता है थोड़ा सा। और आज मैं कढ़ाई में ही बना रही हूँ, कुकर में नहीं बना रही, क्योंकि कुकर में बनाऊँ ना तो अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हो पाता है। तेल और मटर ऊपर आ जाता है, नीचे सारा सिंपल सा रह जाता है। तो इसी वजह से मैंने सोचा आज कढ़ाई में ही बनाती हूँ। ये हरी मिर्चें भूल गई, अब इसको काट के वैसे ही डालूंगी। ये हरी मिर्चों को जो है मैं बीच में से ऐसे काट लेती हूँ, मतलब चीर देती हूँ और ऐसे ही डाल देती हूँ अलग से खाने के लिए, क्योंकि बच्चों को तो
तीखे लगेंगे। चावल भी डाल दूंगी अभी, थोड़ा सा ये खदक जाए बढ़िया तरीके से फिर डालूंगी चावल। नहीं तो क्या है कि फिर आलू कच्चे रह जाते हैं और चावल हो जाता है। और यहाँ पे ना मेरे को जो है वॉइस ओवर करना पड़ा क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा डीजे की आवाज़ आ रही थी, तो इसी वजह से। और मैं क्या बोलते हैं, इसमें सब्जियों में मैं चावल डाल देती हूँ और मेरा चावल कुछ देरों में तैयार हो जाएगा। आज की मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एक लाइक करना ना भूलें। आप लोगों से रिक्वेस्ट है घर परिवार में इसे शेयर भी करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए सिरे से, तब तक के लिए बाय। और ये देखिए मेरा जो है खाना तैयार है, आइए आप लोग भी, वेलकम।